जागृति है। ठीक है, आपका नाम जागृति है। ठीक है, तो जागृति अभी मैं आपसे फ्रूट्स नेम सुनूंगी, आप बताना। ओके ठीक है। ठीक है। सेब को क्या कहते हैं? एप्पल। केला, केले को क्या कहते हैं? बनाना। आम को? मैंगो। संतरे को क्या कहते हैं? ऑरेंज। अच्छा, ग्रेप्स को क्या कहते हैं? ग्रेप्स? यस। ग्रेप्स क्या होता है? अंगूर। अंगूर। तरबूज को क्या कहते हैं? वाटरमेलन। ओके, चीकू को क्या कहते हैं? चिकू को हाँ, नहीं पता मेरे को। सपोटा। सपोटा। ओके, अनानास को क्या कहते हैं? एप्पल। ठीक है, नाशपाती को क्या कहते हैं? नाशपाती को हाँ, पियर। पेड़। ठीक है, अब एनिमल नेम बताओ आप। ठीक है, शेर को क्या कहते हैं? शेर। शेर। लायन। हाँ, और गाय को क्या कहते हैं? काऊ। कुत्ते को? कुत्ते को? डॉगी। हाँ, बिल्ली को क्या कहते हैं? कैट। चूहे को? चूहा। चूहे। माउस। हाँ, खरगोश को क्या कहते हैं? खरगोश को हाँ, खरगोश को? रैबिट। रैबिट। हिरन को क्या कहते हैं? हिरन को डजमान। नहीं, हिरन को डियर। ये हाँ, भालू को क्या कहते हैं? भालू को हाँ। बियर। हाँ, भैंस को क्या कहते हैं? बफेलो। मगरमच्छ को क्या कहते हैं? क्रोकोडाइल। मछली को? मछली को क्या कहते हैं? Fish। हाँ, कबूतर को क्या कहते हैं? पिजन। तोते को? पैलेट। मोर को? मोर को क्या कहते हैं? पैलेट। नहीं नहीं, मोर को पिकॉक। कोक। बत्तख को क्या कहते हैं? बत्तख को? बत्तख। डक। डक। उल्लू को क्या कहते हैं? ब्लू को आउल। वेरी गुड। चलो, अब अपने बॉडी पार्ट्स और बताओ एक बारी। चुन्नू की नोज कहाँ है? आईज, लिप्स, टीथ, टंग, हैंड, हैंड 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 हेड नहीं, हैंड, लेग। ओके, ईयर कहाँ है चुन्नू के? ईयर। ये हाँ, और हेड कहाँ है? हेड। हेड। टंग दिखाओ। और टम्मी? टम्मी टम्मी, ये तो हाँ, ये रहा टम्मी। चीक्स कहाँ है चुन्नू के? चीक्स। वेरी गुड, बाय। चुन्नू ने सब सुना दिया। चुन्नू गुड गर्ल है। गुड गर्ल बन के दिखाओ।